दोस्तों, खांसी किसी भी तरह की क्यों, खांसी सर्दी की वजह से जनरली ज्यादा लगती है। खांसी की वजह से आपको तरह तरह की समस्याएं होती है। तो ऐसे समय में आता है कि खांसी की दवाई कौन सी लेनी चाहिए। खांसी की दवाई के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन आता है बहुत ज्यादा एक्स कफ सिरप, जिसमें एक्सपेक्टोरेंट कफ होता है, जो जनरली काफी कफ के लिए यूज किया जाता है। मतलब ये कफ शरीर को से कफ को बाहर निकालता है। इसको संपूर्ण जानकारी के लिए जैसा कि इसमें क्या होता है, कैसे काम करती है, शरीर में जाके क्या काम करती है, क्या साइड इफेक्ट है, और ऐसी कौन सी बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए। यदि आपने उन बातों का ध्यान नहीं रखा तो आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। संपूर्ण वीडियो देखने के लिए, संपूर्ण जानकारी के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वो जाके देखें, संपूर्ण जानकारी लें और अपना स्वस्थ रहे, ध्यान रहे, ख्याल रखें।